Releasing to the new home, the bigger one. अजूनही ऐकत नाही देवांश. Let's go, let's go, let's go to the new home, new home. Let's go to the new home. One has been transferred. She's enjoying it. Exploring it. Hmm. And we are waiting for the another one to enter his new house. इसको आई थिंक पुराना घर ही बहुत ज़्यादा पसंद है. देखो देखो, अरे वाह देखो कैसे अंदर आया. हाँ बहुत ही अंदर है. हाँ ना. मंदिर ये देखो अंदर. अरे वाह, वो अपने नए घर में चला गया. And that's how we have made our two little budgies enter their new cage, new house. This is a bigger one. ये हमारा पुराना था जो हमें बहुत ही छोटा लग रहा था. ये कवर किया था हमने एक्चुअली इसलिए. और अभी बहुत सारे अलग अलग मैंने झूले बनाए थे सिंपल टेक्निक से. अब इनके लिए नया बन चुका है जिसमें उनके ओरिजिनल कुछ एलिमेंट्स रखे हैं जाकि उनको सेम लगे. इट वुड बी अ सेम समथिंग सिमिलर. ये देखो देवांश भी एंजॉय कर रहा है उनके खिलौनों से. और दोनों भी फिलहाल रुके हुए हैं, सोच रहे हैं ये हम ऐसे कैसे अंदर पहुंच गए और अभी हम इसमें क्या करें. ये जो ट्रिक है वो